देखने वाले, सुनने वाले, पसंद करने वाले सबको हसन शारिक का सलाम। कोलालमपुर में सफ़रनामे जारी हैं। अभी मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग जगह पे लेके आया हूँ। कोलालमपुर के अंदर स्ट्रीट फूड, वेंडर फूड बहुत कॉमन है और आपको जगह जगह मिलेगा। आप में से जो लोग KLCC के आसपास कहीं रह रहे हैं या विज़िट करने के लिए इधर आए हैं और इंटरकॉन्टिनेंटल के आसपास रह रहे हैं, उनके लिए एक फूड ट्रक्स की एक छोटी सी मार्केट है, नाइट मार्केट, जहाँ पे रोज़ाना डिफरेंट फूड वेंडर्स फूड ट्रक्स के ऊपर चीज़ें सर्व करते हैं। एंड इट्स अ वेरी गुड प्लेस कि जहाँ पे आके आप डिफरेंट तरह का मलेशियन कुजीन और कुछ फॉरेन कुजीन भी खा सकते हैं इन एन ओपन सेटिंग। तो आए आपको दिखाता हूँ और कुछ मैं खुद भी खाता हूँ। मार्केट की मज़े की चीज़ ये है कि इसके अंदर एक तो बहुत वैरायटी है फूड स्टॉल्स की, तो आपको कुजीन्स बहुत सारी मिल जाएंगी। लोकल मलेशियन या साउथ ईस्ट एशियन कुजीन, थाई स्पॉट्स हैं, वेस्टर्न फूड भी है, तो आपने जिस तरह का खाना खाना है आप वो खा सकेंगे। बहुत ही फ्यूजन वाली चीज़ें हैं यहाँ पे। आपको बड़ी मज़े की आइसक्रीम मिलेगी जो कि फ्यूजन किस्म की आइसक्रीम है। यहाँ पे आपको ड्रिंक्स मिलेंगे जो कि बड़े फ्यूजन किस्म के ड्रिंक्स हैं। और बहुत सारे यंग लोग, फैमिलीज़ वो इधर आई हैं, बहुत बड़ी तादाद में बच्चों के साथ लोग बैठे हुए हैं। तो एक बड़ा नाइस सेटिंग के अंदर लोग बैठे हुए हैं और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कर रहे हैं। अभी आज चूँकि संडे है तो वीकेंड है, तो वीकेंड के ऊपर लोग इधर बैठ के खा रहे हैं। और कॉस्ट वाइज भी मेजॉरिटी ऑप्शंस जो हैं वो बड़ी कॉस्ट इफ़ेक्टिव हैं। तो आपको 10 से 15 रिंगेट के अंदर एक अच्छा मील खाने को मिल जाएगा। इसी तरह ड्रिंक 5 से 6 रिंगेट के अंदर आपको मिल जाएगा। और ये मार्केट जो है ये बिल्कुल जो पेट्रोना स्टार है उसके साए में है एक तरह से। सो मैनी ऑप्शंस टू चूज़ फ्रॉम, मुश्किल हो जाता है कि खाना क्या है। तो मैंने पूरी मार्केट का एक राउंड लगाया, सारी चीज़ें देखी हैं और कुछ समझ नहीं आई। लेकिन फिर फाइनली मैंने सोचा है कि मैं काफ़ी देर से कि यहाँ पे लोकल कुजीन खा रहा हूँ, तो मैं बेसिकली थोड़ा सा वेस्टर्न खाऊँगा। सो आई एम गोइंग फॉर बीफ बर्गर। ऑर्डर मैंने दे दिया, अभी वो 5 मिनट मुझे मिलना है, इतने में मैं कोई ड्रिंक देखता हूँ। तो फिर जब दोनों चीज़ें हो जाती हैं फिर आपके साथ शेयर करता हूँ कैसा था। जी, तो फॉर ड्रिंक्स की भी बहुत सारी ऑप्शंस है और आई गॉट कंफ्यूज, लेकिन फिर आई हैव डिसाइडेड बिकॉज मैं बर्गर ले रहा हूँ तो फिर इन बहुत सारों में से मैं फ्रेश ऑरेंज जूस ले रहा हूँ, तो मैंने ऑर्डर किया। अभी देखते हैं कैसा होगा। जी, तो मैंने अपना खाना ख़त्म किया और मज़ेदार किस्म का बर्गर, उसके साथ फ्रेश जूस और इसी के साथ आज का सफ़रनामा जो कि कोलालमपुर की एक नाइट मार्केट में जिसके अंदर फूड ट्रक्स हैं वो इख्तिताम पज़ीर हुआ।
आप लोगों के लिए हाईली रिकमेंडेड कि अगर आप कोलालमपुर आए हुए हैं और आप KLCC के आसपास हैं, रात का टाइम है, तो इधर आके ज़रूर खाना खाएं, इंजॉय करें। और उसके साथ साथ ये रिक्वेस्ट कि मेरे YouTube चैनल के ऊपर जो सब्सक्राइब का बटन है उसे ज़रूर क्लिक करें, ताकि मैं इस तरह की जगह पे आपको लेके आता रहूं, सफ़रनामों बना के आप लोगों के साथ शेयर करता रहूं, और आप मेरे आने वाले सफ़रनामे के अंदर शरीक सफ़र में। तो अगले सफ़रनामे, अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।